रोम रोम भाइयों। क्या हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। A few moments later. सॉरी। अच्छा ठीक है, समझ गया। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। सोचना पड़ता है रे, कौन सी गाली देने का सोचना पड़ता है मेरे को। टेक्नोलॉजिया कुछ भी। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर बहुत बेकार होता है। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। हैकर है भाई, हैकर है भाई साहब, इसको बोलते हैं हैकिंग। ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। नो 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 नो। यदि मंगल भावनया दोस्तों अगर आपको इसी तरह का और भी साउंड क्लिप चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों इस साउंड क्लिप को डाउनलोड करने के लिए आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको हमारा टेलीग्राम चैनल खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना साउंड क्लिप को सर्च करना है। अगर आपको साउंड क्लिप नहीं मिलता है तो आपको ऊपर 3 डॉट वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। वहाँ पे आपको अपना साउंड क्लिप का नेम सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको वहाँ पे आपका साउंड क्लिप दिखाई देगा। उसके बाद आपको उसको होल्ड करके रखना है। उसके बाद आपको डाउनलोड वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो भी साउंड क्लिप है वह आपका फोन मेमोरी में सेव हो जाएगा। उसके बाद आप जिस भी वीडियो में यूज करना चाहते हैं उसको यहाँ से यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले।